अगर आपके घर में बार बार बिना वजह आवाज़ आती है तो इसे मजाक में मत लीजिए, क्योंकि ये 3 चीज़ों का संकेत हो सकता है। और तीसरा सबसे खतरनाक है। पहला, आवाज़ के प्रकार। खट खट आवाज़, छत पर चलने की आवाज़, दरवाज़ा अपने आप हिलना, रात में फुसफुसाहट। लेकिन असली बात ये नहीं है कि आवाज़ आ रही है, बल्कि ये है कि वो कब और क्यों आ रही है। आपके साथ ऐसा हुआ है? वीडियो स्किप मत करें, आगे बड़ा खुलासा है। दूसरा, आम कारण। हवा का दबाव, लकड़ी लोहे का सिकुड़ना, चूहे छिपकली, पाइपलाइन की आवाज़। लेकिन अगर ये सब नहीं है तो मामला थोड़ा गंभीर हो सकता है। तीसरा, चेतावनी वाले संकेत। एक ही समय पर रोज आवाज़ आना, किसी खास जगह से ही आना, अकेले में ज़्यादा सुनाई देना, आवाज़ के साथ डर लगना। यहाँ से मामला बदलता है। चौथा, परंपरागत मान्यताएं। पूर्वजों का संकेत, नकारात्मक ऊर्जा, घर में बदलाव के संकेत। आपके साथ ऐसा हुआ है? वीडियो स्किप मत करें, आगे बड़ा खुलासा है। एक व्यक्ति के घर में रोज 3 बजे आवाज़ आती थी और फिर जो हुआ उससे सब बदल गया। पांचवा, असली सच। मन का भ्रम, डर की वजह से आवाज़ बढ़ना, नींद की स्थिति। हर आवाज़ डरावनी नहीं होती, लेकिन हर आवाज़ को नज़रअंदाज भी नहीं करना चाहिए। क्या करें? घर की जांच करें, टाइम नोट करें, अकेले में ऑब्जर्व करें, डरने की बजाय समझें। अगर आज रात ये आवाज़ फिर आए तो अब आप समझ पाएंगे कि ये क्या है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।